लाडलो कल तुम्हें बताया था कि मेरा इंट्रेंस एग्जाम था बीएड का, तो भाई मेरे को बंदों ने पकड़ लिया, बोल रहा तुम बुक खोल के एग्जाम दे रहे हो, गलत बात है, चीटिंग कर रहे हो। नहीं, मेरे को एक बात बताओ, जब टीचर बुक खोल के बच्चों को पढ़ा सकती है तो क्या बच्चे बुक खोल के एग्जाम नहीं दे सकते हैं? ये तो अन्याय हुआ तुम्हारे डोगेश भाई के साथ, अन्याय सरासर। इसके खिलाफ मेरे साथ लड़ेगा कौन, मेरे साथ आगे बढ़ेगा कौन, जरा कमेंट में बता देना, मेरे साथ हो तो। हाँ मेरी जान।